my dear students, I'll continue with the same chapter, chapter number 10, budget. In my previous class, students, we started with the introduction of the chapter, the meaning of the chapter, that is the budget. हमने budget का meaning किया था उसमें और main elements of the budget देखे थे. Today, I'll start with the types of budget. Now, basically, in budget, there are two types. The very first one is the balanced budget. The second one is unbalanced budget. जो unbalanced budget होता है, उसके further दो types होते हैं. एक deficit और दूसरा surplus. Now, by double entry bookkeeping system, जो आप सब लोग जानते ही हैं, all budgets are balanced as the credit, that is the income side, and debit, that is the expenditure side, always balances. Yes, जो double entry book system होता है उसके हिसाब से सारे जो budgets होते हैं वो हमेशा balanced होते हैं क्योंकि incomes and expenditures हम उसमें balance out करते हैं. However, in present reality, government budgets may be balanced or unbalanced, मगर reality में कुछ भी हो सकता है, बैलेंस्ड भी हो सकता है, अनबैलेंस्ड भी हो सकता है. यस, आई विल एक्सप्लेन इन डिटेल ऑल द थिंग्स दैट इज बैलेंस्ड, अनबैलेंस्ड एंड टाइप्स, एवरीथिंग. सो ऑब्वियसली वी स्टार्ट विथ द बैलेंस्ड बजट. नाउ बैलेंस्ड बजट, लिटिल बिट ऑफ इंट्रोडक्शन इज गिवन विच सेज दैट दिस मीन्स government plans its expenditures in such a way that those can just be met from likely sources of revenue. यानी कि government जो है वो अपना खर्चा इस तरह से plan करके रखती है, इस तरह से सोच के रखती है कि जितना उनको income आया है उस हिसाब से वो expenditure करे. This depicts an ideal situation and such a budget is impractical in real sense. No doubt ये ideal लगता है, proper लगता है, मगर in real में ऐसा होता नहीं, ये impractical होता है. In developing countries, governments have many developmental responsibilities and therefore they cannot plan expenditures within given revenue constraints. Yes. जो डेवलपिंग कंट्रीज होती हैं, जो डेवलपिंग इकोनॉमीज होती हैं, वो वहाँ पे गवर्नमेंट जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है, डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ कैरी आउट करती है. डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ जैसे कि रोड बनाना, जैसे कि लाइट्स प्रोवाइड करना, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ फॉर एग्ज़ाम्पल, तो उसमें ऑब्वियसली बात है बहुत सारा खर्चा करना पड़ता है एंड वो पॉसिबल नहीं होता है within the given revenue mein, because wo ek constraint ho jata hai, ek hurdle ho jata hai. Even developed countries have to keep on increasing their expenditures after defense and to maintain their growth rate or develop in newer directions. Yes, jo developed countries hoti hai na, unko bhi kharcha karna padta hai defense pe, obvious hai, apne country ki suraksha हर गवर्नमेंट करना चाहती है, करती भी है. एंड टू मेंटेन देयर ग्रोथ रेट, अपना ग्रोथ रेट मेंटेन करने के लिए ऑब्वियस है मेहनत करनी पड़ेगी और डेवलप इन न्यूअर डायरेक्शंस. अगर नए नए डायरेक्शंस में डेवलपमेंट करना है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट करना है, तो ऑब्वियस ये बात है खर्चा करना कंपल्सरी होता है. नाउ लेट अस मूव ऑन टू द मेरिट्स ऑफ बैलेंस्ड बजट. Very first one is a balanced budget ensures financial stability. Yes, यहाँ पे financial stability होती है क्योंकि expenditure उतना ही होता है जितना income होता है, तो financially secured रहते हैं. Second one is in this type of budget, governments avoid wasteful expenditures to keep the expenditures equal to the incomes. Yes, यहाँ पे फालतू खर्चा जो है वो government कर ही नहीं पाएगी क्योंकि इक्वल अप रखना है, दोनों को सेम सेम रखना होता है. एज द नेम इटसेल्फ सेज, इट्स अ बैलेंस्ड बजट. द थर्ड वन इज सिंस गवर्नमेंट कीप्स एक्सपेंडिचर्स इन कंट्रोल टू मैच द इनकम, इट डज नॉट हैव टू इम्पोज एडिशनल टैक्सेस ऑन पीपल टू रेज एक्स्ट्रा इनकम्स टू मीट अनड्यू एक्सपेंडिचर्स. अब यहाँ पे बैलेंस्ड रखना है तो सरकार जो है वो एडिशनल टैक्सेस लोगों पे, एक्स्ट्रा टैक्सेस पब्लिक पे
नहीं लगा सकती हैं टू मीट द अनड्यू एक्सपेंडिचर्स. अनड्यू एक्सपेंडिचर्स वो कर ही नहीं पाती है एंड एडिशनल टैक्सेस भी नहीं पे करने पड़ते हैं. लेट अस मूव ऑन टू द डीमेरिट्स ऑफ बैलेंस्ड बजट. The very first one is economic growth and welfare may be curtailed if governments have to restrict expenditures and economic activities to match the income. Yes, जो खर्चा ज़रूरी है कभी कभी वो भी government सरकार नहीं कर पाएगी, जो income है वो इसके लिए एक constraint बन जाएगी, तो वो extra खर्चा नहीं कर पाएगी जो growth के लिए, welfare के लिए, country की development के लिए अच्छा हो. Second one is if government does not restrict expenditures and if it raises taxes in order to increase the incomes to match the excess expenditures, then people have to bear excessive tax burdens. अब अगर government जो है वो अपना खर्चा बढ़ाने के लिए उसको अपना income increase करना होगा, क्योंकि balanced रखना है, तो balanced रखना है तो अगर खर्चा करना है तो उसको अपना income बढ़ाना है. Income वो कहाँ से लाएगी? Obviously taxes में से. तो उसको taxes इंक्रीज़ करनी पड़ेगी और इससे लोगों पे, पब्लिक पे बर्डन जो है वो इंक्रीज हो जाता है. नाउ द लास्ट कंक्लूडिंग काइंड ऑफ पैरा इज गिवन. एडम स्मिथ वाज इन फेवर ऑफ बैलेंस्ड बजट. यस, एडम स्मिथ वी ऑल नो, ग्रेट इकोनॉमिस्ट, ही वाज इन फेवर ऑफ द बैलेंस्ड बजट. वेयर एज जेएम कीन्स असर्टेड दैट इन केस ऑफ बैलेंस्ड बजट गवर्नमेंट डू नॉट स्पेंड इनफ टू मेंटेन फुल एम्प्लॉयमेंट. In other words, in order to maintain full employment, governments must incur more expenditures in the economy if required. जबकि जेएम कीन्स जो थे वो बोलते थे कि balanced budget में government जो है वो खर्चा नहीं कर पाएगी ज़्यादा, और यहाँ पे हो सकता है कि full employment possible ना. तो full employment अगर maintain करनी है तो government को खर्चा ज़्यादा करना ही पड़ेगा. I hope I am clear with this part of the chapter and till this e-class. Now, yes, unbalanced budget. So, unbalanced budget, as I said, divided into two parts, deficit and surplus budget. The total expenditure and total income in such a budget is not equal. Naam se hi malum chal jata hai ki yahan pe टोटल इनकम एंड टोटल एक्सपेंडिचर जो है वो इक्वल नहीं होते. अकॉर्डिंगली दिस बजट कैन बी अ डेफिसिट बजट और अ सरप्लस बजट. ऑब्वियसली बात है उस हिसाब से ये बजट या तो डेफिसिट बजट होगा या तो वो सरप्लस बजट होगा. सो फर्स्ट लेट मी स्टार्ट विद द डेफिसिट बजट विच यू कैन सी ऑन द स्क्रीन. नाउ डेफिसिट बजट डिटेल में आपको यहाँ पे बताया गया है. In this type of budget, the government's anticipated total expenditure is more than the anticipated total income. Obviously, baat hai, yahan pe government ka kharcha zyada hota hai than the income. Deficit budget equals to anticipated total expenditure more than anticipated total income. In present times, government budgets are mostly deficit budgets. Yes, agar aap बजट्स अगर पहले वाले देखेंगे तो उसमें आप नोटिस करेंगे कि जो बजट्स हैं वो डेफिसिट होते हैं. एनी इकोनॉमी विच इज डेवलपिंग यूजुअली स्पेंड्स मोर देन द इनकम्स एज एक्सपेंडिचर्स ऑन डेवलपमेंट एक्टिविटीज लाइक एजुकेशन, सोशल वेलफेयर, क्रिएशन ऑफ पब्लिक यूटिलिटीज एक्सेट्रा आर हायर. यस, जो डेवलपिंग कंट्रीज होती हैं वो बहुत सारे खर्चे इनकर करती हैं कंट्री के डेवलपमेंट के लिए. उसके एग्जांपल्स यहाँ पे आपको बताए गए हैं. व्हाइल ओइंग टू लोअर इकोनॉमिक डेवलपमेंट इनकम फ्रॉम टैक्सेस एंड अदर सोर्सेज आर लोअर. यस, यहाँ पे इतना डेवलपमेंट अभी तक कंट्री का नहीं हुआ होता है तो जो इनकम होता है गवर्नमेंट का टैक्सेस के फॉर्म में वो कम होता है. नाउ द सरप्लस बजट. सरप्लस बजट यू ऑल नो उल्टा जाएगा डेफिसिट बजट का. और सरप्लस बजट इज वन इन विच द गवर्नमेंट स्पेंड्स लेसर दैन इट्स टोटल एंटिसिपेटेड इनकम. यस, यहाँ पे गवर्नमेंट खर्चा
कम करती है अपने इनकम से. दिस मीन्स द गवर्नमेंट इज कलेक्टिंग मोर रेवेन्यूज फ्रॉम सिटीजन्स बाय द वे ऑफ टैक्सेस देन व्हाट इट इज स्पेंडिंग फॉर द सिटीजन्स. यस, यहाँ पे वो ज़्यादा जो है लोगों से ले रही है, उतना खर्चा नहीं कर रही. दो ओवरऑल डेवलपमेंट एंड वेलफेयर एक्टिविटीज विल बी लोअर इन द इकोनॉमी. यहाँ पे एक्टिविटीज प्रोग्रेस के लिए, वेलफेयर के लिए इतनी ज़्यादा नहीं होती. इन रियलिटी मोस्ट गवर्नमेंट्स डू नॉट डू दिस, प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है. दिस टाइप ऑफ बजट इज यूजुअली सीन इन डेवलप्ड कंट्रीज. ये बजट, दैट सरप्लस बजट, बेसिकली डेवलप्ड कंट्रीज में देखा जाता है. नाउ डेफिसिट बजट के बारे में हम लोगों ने देख लिया. यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है, जो एक्सपेंडिचर्स होते हैं वो ज़्यादा होते हैं इनकम से. नाउ लेट अस मूव ऑन टू द मैरिट्स, मैरिट्स ऑफ यस डेफिसिट बजट. नाउ वेरी फर्स्ट वन इज, दिस बजट इज नोन टू प्रमोट डेवलपमेंटल एंड वेलफेयर एक्टिविटीज. यस, यहाँ पे गवर्नमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा डेवलपमेंटल एक्टिविटीज, वेलफेयर एक्टिविटीज, कंट्री के प्रोग्रेस के लिए एक्टिविटीज करती है. एग्जाम्पल्स हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हैं. द सेकेंड मैरिट इज, इन टाइम्स ऑफ लो इकोनॉमिक एक्टिविटी द गवर्नमेंट स्पेंड्स मोर इन द इकोनॉमी फॉर इन्वेस्टमेंट एंड क्रिएटिंग एम्प्लॉयमेंट. थस द इकोनॉमी गेट्स अ बूस्ट ड्यूरिंग डिप्रेशन एंड इकोनॉमिक ग्रोथ कैन पिक अप. जब इकोनॉमिक एक्टिविटी लो होती है तभी के टाइम पे गवर्नमेंट खर्चा करती है. खर्चा करने इट मीन्स इन्वेस्टमेंट करेगी. इफ द गवर्नमेंट विल इन्वेस्ट, ऑब्वियस ही बात है एम्प्लॉयमेंट इंक्रीज होगी. से गवर्नमेंट ने सोचा कि हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्ट करते हैं, हम लोग रोड्स बनाते हैं, हम स्कूल्स बनाते हैं, तो उसके कंस्ट्रक्शन में लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी एंड इस तरह से कंट्री का प्रोग्रेस होगा. पीपल विल गेट द एम्प्लॉयमेंट, पीपल विल बी एबल टू अर्न, वो अर्न कर पाएंगे धीरे धीरे, उनका अर्निंग बढ़ेगा क्योंकि वो एक्सपीरियंस्ड हो जाएंगे, जल्दी काम कर पाएंगे, रिसोर्सेस वेस्ट कम होंगे एंड एज दे आर एबल टू अर्न स्लोली स्लोली देयर अर्निंग्स विल इंक्रीज, सेविंग्स इंक्रीज होंगी एंड सेविंग्स बढ़ेंगी तो बाद में वो भी इन्वेस्ट कर पाएंगे. सो यस, वेरी सिंपल एंड ईजी. Thus, the economy gets a boost during depression and economic growth can pick up. Yes, depression mein deficit budget kaam aata hai. The third merit is, the tax burden upon the people is lower in proportion of economic activity as expenditures are high and incomes are lower and taxes are a source of income for the government. Yes, yahan pe logon ke upar tax burden kam hota hai as compared to the economic activity because yahan pe obvious hai kharcha ज्यादा हो रहा है, इनकम यहाँ पे गवर्नमेंट का इतना नहीं. लेट अस मूव ऑन टू द डीमेरिट्स ऑफ डेफिसिट बजट. नाउ डीमेरिट्स से पहला वाला है, इन ऑर्डर टू मीट द डेफिसिट गवर्नमेंट्स बोर थस इंक्रीजिंग द डेट बर्डन्स इन द कंट्री. यस, खर्चा बढ़ाना है तो पैसा तो कहीं से आएगा ही, तो पैसा जहां से आएगा, हम अगर लोन लेते हैं, से फॉर एग्जाम्पल एक मिडिल क्लास फैमिली भी अगर लोन लेते हैं तो ऑब्वियसली बात है उन्हें रीपे करना पड़ेगा विद इंटरेस्ट, तो बर्डन बढ़ेगा. तो उसी तरह से गवर्नमेंट का बोरोइंग्स इंक्रीज होगा एंड गवर्नमेंट के लिए भी वो एक बर्डन होता है. द सेकेंड डीमेरिट इज, डेफिसिट इन द बजट ऑल्सो शोज दैट गवर्नमेंट्स डू नॉट हैव कंट्रोल ऑन एक्सपेंडिचर्स. यस, यहाँ पे कभी कभी ऐसा भी लगता है कि खर्चों पे कोई कंट्रोल ही नहीं है, बस खर्चे होते जा रहे हैं, एक लिमिट नहीं है. द थर्ड वन इज, इन केस ऑफ हाई डेफिसिट्स इट कैन ऑल्सो बी कंक्लूडेड दैट द टैक्स रेवेन्यूज कलेक्टेड फ्रॉम पब्लिक इज गोइंग इन वेस्टफुल एक्सपेंडिचर्स. अगर डेफिसिट्स बढ़ते जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा है, तो इसका ये भी एक कंक्लूजन निकलता है, हम इस बात पे भी एग्री कर सकते हैं कि यहाँ पे जो रेवेन्यूज कलेक्टेड फ्रॉम पब्लिक हैं वो वेस्टफुल एक्सपेंडिचर जा रहा है, अब वो वेस्ट हो रहा है, इट शुडंट बी डन.
नाउ यस डेफिसिट हो गया तो ऑब्वियसली बात है अब नेक्स्ट हमारा सरप्लस बजट आएगा. तो सरप्लस बजट यस यहाँ पे इनकम से ज़्यादा होती हैं, एक्सपेंडिचर्स इतने नहीं होते हैं. सो मैरिट्स द वेरी फर्स्ट वन, मैरिट्स ऑफ सरप्लस बजट में पहला है दिस बजट इज़ यूजफुल इन टाइम्स ऑफ सिवियर इन्फ्लेशन. यस जब इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा होता है ना कंट्री में, यानी कि जनरल प्राइस राइज, कंटिन्यूस प्राइस राइज फॉर अ लॉन्ग टाइम पीरियड, तो उसको हम इन्फ्लेशन कहते हैं. तो इन्फ्लेशन के टाइम पे ये सही रहता है. When the government spends lesser, employment, income and demand reduce and inflation can be restricted. Now, यहाँ पे अब government अपना spending कम कर देगी. Government spending कम करेगी तो employment, income और demand सब धीरे धीरे कम होता जाएगा और inflation control में लाया जा सकता है. The second is there is no burden of borrowings in this type of budget. Obviously बात है हमारे पास already income इतनी ज़्यादा है, हमें किसी से बोरो करने की ज़रूरत ही नहीं होती है. द थर्ड वन इज सेविंग्स ऑफ द गवर्नमेंट इंक्रीज विच कैन बी यूज फॉर डेवलपमेंट इन फ्यूचर पीरियड्स. यस अब क्योंकि यहाँ पे गवर्नमेंट्स की सेविंग्स इंक्रीज हो रही है, गवर्नमेंट का इनकम इंक्रीज हो रहा है, गवर्नमेंट के पास बहुत सारा पैसा है, तो वो आराम से डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ में फ्यूचर में वो पैसा लगा सकती है. लेट अस मूव ऑन टू द डीमेरिट्स ऑफ सरप्लस बजट विच सेज दैट very first one, people are made to pay more taxes to enhance government incomes but the welfare they receive from government spending reduces. yes yahan pe log zyada taxes pay kar rahe hain, utna government welfare activities carry out nahi kar rahi. second one is if there is no inflation then lower spending will result in lower investment, employment, income and production which may lead to depression in the economy. अब यहाँ पे inflation नहीं है और there is deflation. और अगर spending कम है तो spending कम, investment कम, employment कम, income कम, सब reduce होता जाएगा और yes depression में economy जा सकती है. The third demerit of the surplus in budget persistently rises for several years, then there may be problems rising out of excess savings. yes agar aise hi surplus budget jo hai wo bahut sare saalon tak hota raha to excessive savings ka problem bhi ho sakta hai. so students with this I'm done with my today's e-class. I hope you were able to understand the types of budget. And yes, students, do take care of yourself. Thank you.